हेलो एवरीवन। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अभी जो 21 मार्च को HPSSC हमीरपुर की तरफ से JOA IT का जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया है, उसमें जब उसका जो स्क्रीनिंग टेस्ट का जब रिज़ल्ट आएगा तो जो स्किल टेस्ट होगा उसके लिए कितने स्टूडेंट्स को जो है वो सिलेक्ट करा जाएगा, तो हम इस वीडियो में वो डिस्कस करने वाले हैं। तो आप वीडियो को पूरा देखना और पूरी प्रोसेस को समझ लेना कि कितने टोटल होंगे और किस तरह से क्या प्रोसेस रहने वाली है। तो हम इसके लिए जो है वो इससे पहले जो JOA का पोस्ट कोड 556 का जो एग्ज़ाम हुआ था, जो कि सिंपल JOA था, हम उससे डिस्कस करने वाले हैं। तो इसमें जो टोटल जो वैकेंसीज़ थी वो 1006 वैकेंसीज़ थी। जब सबसे पहले एडवर्टाइजमेंट आई तो 704 थी, उसके बाद 302 पोस्ट और ऐड अप करी गई थी। तो 38,932 लोगों ने इस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करा था और 34,154 लोगों के जो था वो फॉर्म एक्सेप्ट हुए थे, जिसमें जो था 14,145 लोग जो थे वो अब्सेंट रहे। बाकी 20,009 लोगों ने जो था एग्ज़ाम दिया। तो 20,009 लोगों में से जो था 10,030 लोगों को जो था वो सिलेक्ट करा गया था स्किल टेस्ट के लिए, स्किल टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो अभी अगर हम 1030 को डिवाइड करें 1006 से, तुम्हारे पास आता है 9.97। मतलब ये मान के चल लीजिए आप एक पोस्ट के लिए टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए 10 लोगों को सिलेक्ट करा गया था। ठीक है, मतलब एक पोस्ट के लिए जो टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा उसमें 10 लोगों को सिलेक्ट करा जाएगा। और टाइपिंग स्किल के बाद जो हमारा इवेलुएशन रहती है उसमें 1:3 या 1:4 के हिसाब से जो होता है वो सिलेक्शन करी जाती है। एक पोस्ट के लिए 3 को सिलेक्ट करा जाता है, कई बार 4 करने पड़ते हैं जब दो कैंडिडेट के मार्क्स जो होते हैं वो सेम रहते हैं। ठीक है, तो हम ये देख सकते हैं जो हमारा अभी JOA का एग्ज़ाम हुआ है जिसका पोस्ट कोड 817 था, इसमें टोटल 1859 वैकेंसीज़ हैं। तो अब अगर हम इन वैकेंसीज़ को 10 से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास बन जाते हैं 18,690 कैंडिडेट। 18,690 कैंडिडेट्स को जो है टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए सिलेक्ट करा जा सकता है। और हम ये मान के चल रहे हैं पिछले टेस्ट के बेसिस पे, और जहाँ तक मुझे लगता है कि कुछ इस तरह से ही होगा, क्योंकि लगभग जो है 6,000 स्टूडेंट्स जो तो हैं वो तो इवैल्यूएशन के लिए सिलेक्ट होंगे। तो अब इस हिसाब से आप अपने मार्क्स देख सकते हैं और कट ऑफ जो आपको डेमो यूट्यूब पे मिल रहे हैं या एक्सपेक्टेड बताई जा रही है उस हिसाब से आप देख सकते हैं। और वैसे तो आपको टाइपिंग के लिए या जब रिज़ल्ट अनाउंस होगा उसके बाद भी कुछ दिन दिए जाते हैं, लेकिन वो बहुत कम टाइम होगा। तो अगर आपको लगता है कि आपके अभी चांस हैं तो आप टाइपिंग जो स्किल टाइपिंग टेस्ट होगा उसको तैयारी शुरू कर दें। मेरे इस यूट्यूब चैनल पे आपको बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी। मैंने टाइपिंग टेस्ट के जो फॉर्मेट रहता है उसका जो पैराग्राफ आता है उसका भी एक फॉर्मेट जो होता है उसकी वीडियो बना के भी डाली हुई है चैनल पे। तो आप अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आपने इससे पहले की वीडियो ना देखी हो तो आप उन वीडियो को भी देख लें, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेंगी।